बाधाएं आती हैं आए, गिरे प्रलय की घोर घटाएं, पाँवों के नीचे अंगारे, सिर पर बरसे यदि ज्वालाएं, निज हाथों में हंसते हंसते आग लगाकर जलना होगा, कदम मिलाकर चलना होगा। प्रमुख सचिव उत्तर प्रदेश शासन द्वारा दिनांक 21 से 25 दिसंबर 2020 तक पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी जी के जन्म दिवस के उपलक्ष्य में काव्य पाठ का आयोजन किया जा रहा है। कार्यक्रम की मुख्य अतिथि हमारी प्राचार्य डॉक्टर ज़किया आरफत मैम है। मैं इस काव्य गोष्ठी में उनका हार्दिक स्वागत करती हूँ। अटल बिहारी वाजपेयी जी सुप्रसिद्ध हिंदी कवि, पत्रकार व प्रखर वक्ता थे। वे अटल इरादों वाले राजनेता और भारतीय राजनीति के महानायक थे। मैं वैशाली तोमर उनको सादर नमन करती हूँ और सभी का हार्दिक वंदन व अभिनंदन करते हुए कार्यक्रम को आगे बढ़ाती हूँ। सर्वप्रथम कार्यक्रम की मुख्य अतिथि प्राचार्य डॉक्टर ज़किया आरफत मैम को काव्य पाठ के लिए इन पंक्तियों के माध्यम से आमंत्रित करती हूँ। सुनकर कर दे अनसुना ऐसी आपकी आवाज़ नहीं, मिलकर भूल जाए कोई ऐसे आपके अल्फाज नहीं, किसी महफिल में छुप जाए ऐसे आपके अंदाज नहीं, सूरज से दमकते हैं ये किसी परिचय के मोहताज नहीं। भारत रत्न श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी की एक कविता आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूँ। सूरज परछाई से हारा, सूरज परछाई से हारा, अंतरतम को नेह निचोड़, बुझी हुई बाती सुलगाएं, आओ फिर से दिया जलाएं, आओ फिर से दिया जलाएं। हम पड़ाव को समझे मंजिल, हम पड़ाव को समझे मंजिल, लक्ष्य हुआ आंखों से ओझल, वर्तमान के मोह जाल में आने वाला कल न भुलाएं, आने वाला कल न भुलाएं, आओ फिर से दिया जलाएं, आओ फिर से दिया जलाएं। आहुति बाकी यज्ञ अधूरा, आहुति बाकी यज्ञ अधूरा, अपनों के विद्वानों ने घेरा, अंतिम जय का वज्र बनाने, अंतिम जय का वज्र बनाने, नव दधीची हड्डियां गलाएं, नव दधीची हड्डियां गलाएं, आओ फिर से दिया जलाएं, आओ फिर से दिया जलाएं। मैं मैम का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ और कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए हिंदी विभागाध्यक्ष डॉक्टर सविता मिश्रा मैम को काव्य पाठ के लिए इन पंक्तियों के माध्यम से आमंत्रित करती हूँ। हसरतों से हम आपकी राह सजाते हैं, सपनों की दौलत हम आप पर लुटाते हैं, ना कोई फूल है आज हमारे दामन में, आपके आने पर हम पलके बिछाते हैं। पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की एक कविता का अंश आपके समक्ष प्रस्तुत है, जिसका शीर्षक है ऊंचाई। ऐसी ऊंचाई जहाँ कोई गौरैया घोंसला नहीं बना सकती, न कोई थका मांदा बटोही उसकी छाँव में पल भर पलक झपका सकता है। जो जितना ऊंचा होता है उतना एकाकी होता है, जो जितना ऊंचा होता है उतना एकाकी होता है। ऊंचाई के साथ विस्तार भी हो, जिससे मनुष्य ठूठ सा खड़ा न रहे, औरों से घुले मिले, किसी के साथ बोले, किसी के संग चले। धरती को बौनों की नहीं, धरती को बौनों की नहीं, ऊंचे कद के इंसानों की ज़रूरत है, इतने ऊंचे कि आसमान छू ले, नए नक्षत्रों में प्रतिभा के बीज बोले। मेरे प्रभु, मुझे इतनी ऊंचाई मत देना कि गैरों को गले न लगा सकूं, इतनी रुखाई कभी मत देना। मैं मैम का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ और कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए काव्य पाठ के लिए अब हिंदी विभागीय प्रवक्ता श्रीमती प्रीति मैम को आमंत्रित करती हूँ। से ठन गई, मौत से ठन गई, जूझने का मेरा इरादा न था, मोड़ पर मिलेंगे इसका वादा न था, रास्ता रोक कर वह खड़ी हो गई, यूं लगा जिंदगी से बड़ी हो गई। मौत की उम्र क्या है दो पल भी नहीं, जिंदगी सिलसिला आज कल की नहीं, मैं जी भर जिया हूँ मैं मन से मरूं, लौट कर आऊँगा कूच से क्यों डरूं। धन्यवाद मैम आपका। आज के काव्य पाठ में मैं अपनी सभी छात्राओं का भी स्वागत करती हूँ और उनसे अनुरोध करती हूँ कि वो अपना काव्य पाठ आरंभ करें।
बिहारी जी की एक कविता प्रस्तुत कर रही हूँ जिसका शीर्षक है आओ फिर से दिया जलाए। आओ फिर से दिया जलाए, भरी दोपहरी में अंधियारा, सूरज की परछाई से हारा, अंतर तम का नेह निचोड़े, बुझी हुई बाती सुलगाएं, आओ फिर से दिया जलाएं, आओ फिर से दिया जलाएं। अटल बिहारी जी की जयंती के उपलक्ष्य में उनकी स्वरचित कविता मैं प्रस्तुत कर रही हूँ। भरी दोपहरी में अंधियारा, सूरज परछाई से हारा, अंतर तम का नेह निचोड़े, बुझी हुई बाती सुलगाए, आओ फिर से दिया जलाएं, हम पड़ाव को समझे मंजिल, लक्ष्य हुआ आंखों से ओझल, वर्तमान के मोह जाल में, आने वाला कल न भुलाएं, आओ फिर से दिया जलाएं, आओ फिर से दिया जलाएं। आहुति बाकी यज्ञ अधूरा, अपनों के विघ्नों ने घेरा, अंतिम जय का ब्रज बनाए, नव दधीची हड्डियां जलाएं, आओ फिर से दिया जलाएं, आओ फिर से दिया जलाएं। अटल बिहारी वाजपेयी जी की जयंती के उपलक्ष्य में मैं उनकी स्वरचित कविता आपके सामने प्रस्तुत करने जा रही हूँ। खून क्यों सफेद हो गया, भेद में अभेद खो गया, बट गए शहीद, गीत कट गए, कलेजे में कटार दड़ गई, दूध में दरार पड़ गई, खेतों में बारूदी गंध, टूट गए नानक के छंद, दूध में दरार पड़ गई, दूध में दरार पड़ गई।